अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त हिल्स एवेन्यू के सेकंड फ्लोर पे मौजूद हूँ। आप देख सकते हैं जी, प्लम्बिंग का काम कंप्लीट हो चुका है। बाकी इससे ऊपर के जो फ्लोर्स हैं, थर्ड और फोर्थ फ्लोर, उस पर तो अल्हम्दुलिल्लाह प्लस्तर शुरू हो चुका है। बस दिन रात जी काम हो रहा है, ज़बरदस्त बेहतरीन काम चल रहा है। और आपको ये ज़रा इसका एक अपार्टमेंट से बाहर का व्यू भी दिखाते हैं। बड़ा ही खूबसूरत व्यू है।